बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। दोस्तों असी अज एक ना एयर कंडीशन फिट करन लगे इस दीवार के नाल इस कमरे विच। ये सुराख असी मार दिता इत्थे दीवार नाल लेने इसने। अज एयर कंडीशन लाने का तरीक़ेकार तुहानूं दसदे हां। इस दीवार नाल असी एयर कंडीशन फिट करना। आ जिहड़े किल तुहानूं नज़र आ रहे हैं उस जगह ते पतरी तो लेवल करके लाना सी। लेवल किया लेवल करके सुराख करनी। प्लेट असी ला रहे हैं। सब तो पहले आ प्लेट लानी है। इसका असी उत्ता ढंगा दे इसका अंदर वाला हिस्सा इनडोर यूनिट। पेच अच्छी तरह स्टार्ट कर लेने। एयर कंडीशन फिट हो रही है। प्लेट साड़ी लग गई है। लेवल करके चेक कर लें। जिस साइड पानी वाला पैप बनाना उस साइड थोड़ी ढलान रखनी है। हूँ टंगन लगे असी जी। इस तसी बाहर वाला हिस्सा रखा जाए और पैर लग लें। इतने असी एयर कंडीशन हिस्सा रखा दे झड़पी थले आउटडोर यूनिट बाहर वाला इत्थे आवेगा। ते असी रख दिता। हुण इत्थे 4 नट लावांगे काम पक्का हो जाए साडा। नट ला रहे हैं। फिर हलन नहीं लगा। जिस टाइम चलना उसने एक ही जगह खड़ा रहे था।
सीधा पैप करके तो फिर नट तां लाना, नहीं चूड़ी खराब हो जाती है। चूड़ी साड़ी आसानी नाल चढ़ गई है। नट असं टाइट कर रहे हैं, अच्छी तरह टाइट करना, लीकिंग ना रहे। नट दो खोल लेने, फिर बाद इतों गैस खोलनी है। तारां दे कनैक्शन करन लगे हुण। साडे कनैक्शन हो रहे हैं तारां दे। दोस्तों तारां दे कनैक्शन हो गए, जेह्ड़े नंबर तो अंदर लगी जन वो सेम बाहर लग जानी उस नंबर ते। इसदी खोलते हैं, इसके बाद इसकी गैस खोलते हैं। पहले छोटा नट खोलना, इन खोलन गेज। हुण गेज खोल के हवा कड्ढदे हैं अंदर वाली दी। और थोड़ा खोल, गेज बंद करते। साढ़े अंदर आए हिस्से दी जी हवा निकल गई है। चलाओ हुण असीं जी साडा काम जिहड़ा मुकम्मल हो गया। हुण असीं एयर कंडीशन ऑन करांगे। साडा एयर कंडीशन ऑन हो गया जी, सही चल गया साडा जी, एयर कंडीशन चल गया। एयर कंडीशन फिट करना कोई ज़्यादा लंबा चौड़ा काम नहीं, थोड़ी अक्खां दे सामने सारा काम किया मुकम्मल। तो तुसें फिट करना होया ना, वीडियो साडी देख के कर सकते हो। तो गैस जी खोलने वास्ते पहले दो नट ला लैने, तो छोटा जो नट है ना वो खोल लेना, तो वड्डे वाला बिच नट नहीं खोलना। गेज ला के तो फिर हवा बाहर कढ़ के जी अंदर वाली पैप की बाहर कढ़ के तो फिर गेज बंद करके तो छोटा नट खोल देना। फिर असीं गेज अपनी जी बाहर से उतार लेनी है। नाले गेज का साडा पता चलदा जांदा बस कितनी अंदर गैस है। अल्लाह सोने वाले जे वीडियो लाइक ते शेयर कर देना। साडी गैस जी बिल्कुल पूरी है, 70 तक है। इतनी हो तो गैस बिल्कुल चलते तो ठीक होंगी है। हुण असीं जिहड़ियां ना खोलन लगे हैं, गेज लान लगे नाल। हुण दोस्तों असीं जग बना के सारियां जोड़ां ते लावांगे। कोई जोड़ साडा लीक नहीं, जे लीक होया फिर असीं होर टाइट मजीद टाइट कर देवांगे। जोड़ असीं चेक करते पे, जोड़ साडे सारे ठीक ने।